रूल 1। वाई ई साउंड जब वाई वर्ड के एंड में आए या कंसोनेंट के बाद आए तो वाई का साउंड होता है ई। एग्जाम्पल्स: पॉलिसी, ग्रीडी, आईसी, हर्टी। रूल 2। वाई आई साउंड जब वाई वर्ड के स्टार्ट में आए और उसके बाद कॉन्सोनेंट हो तो वाई का साउंड होता है आई। एग्जाम्पल्स: टायर, टायरेंट, पायर, टाइफॉइड। रूल 3। वाई आई साउंड जब वाई से वर्ड स्टार्ट हो और वाई के बाद वॉवल आए तो वाई का साउंड होता है आई। एग्जाम्पल्स: डाइक, डायनेस्टी, टाइप, टाइकून।